अभी तोशिबा सर बहुत सारी बातें मोहतरमा तहमीना दुरानी से करेंगी कि पाकिस्तान के अलावा पूरी दुनिया में जहां पर भी औरत पर तशद्दुद ज़ुल्म या किसी भी तरह का कोई वाकया होता है तो सबसे पहले तहमीना दुरानी उस पर अपना कमेंट देती हैं दुनिया में और उस पर बात करती हैं। बहुत शुक्रिया मोहतरमा तहमीना दुरानी, तोशिबा सर्वर के हवाले का। Thank you, Ji. Thank you very much. Thank you very much, Madam, to take out time for us today. As an author, as an artist, and as an activist, you have marked your way, you have marked your position globally, not just in Pakistan. We all are interested in knowing how did this career of an author, starting from my feudal lord, led you to A Mirror to the Blind, which is the only book which is not only a treasure but about a gentleman who is an icon in welfare and social welfare. So over to you regarding your own journey. Assalamu alaikum. Bahut meherbani ki aap sab idhar maujood hain. I can talk to you, you can get to know my work a little better and you can hear me speak of things that, because I stay so isolated, don't come across very often, and we have an opportunity now. I became an author by accident, as everybody knows. I was certainly not thinking of writing as a profession or a vocation, but you know, all great revolutions in the world have been made because of injustice. The French Revolution, the Russian Revolution, you look anywhere in the world, and when you feel that sense of great injustice to yourself, you make some kind of change in which you're ready to even die. And in a revolution, people are ready to die for those revolutions. So when I wrote my feudal lord, it was something like that. I decided to step out of the confines and the norms of my life and my class and my system and what was expected of me, and made a little revolution and came out of the whole sphere. My feudal lord was my experiences, and I think that education is not just about going to a college or a school. I only went to school, I never went to a college. My education ended in senior Cambridge. So the rest of my education, which I will call real education because it was practical experience, and what you learn from practical experience, if you are conscious, then you are so impacted by those experiences that they convert into knowledge and they convert into an understanding and an awareness of life that is real education. My feudal lord was that for me. It was the university of life. I don't think that I could have, I have no regrets of having lived it and no regrets of having written it. Because it taught me reality of everybody. It wasn't me, it was, I was just symbolic, I was just one person. All oppressed people, all disempowered people, not just women, even men, poverty, the distance between the state and the people, politics, feudalism. So just to be able to so closely be associated and learn from all that,
gave me not only a fulfillment and enrichment in my own self, because I was not educated, it gave me a purpose, and that purpose became something that made me extend myself forward. I could extend my own self for other people. I could walk the extra mile. Yes. I could hear another person's story and understand it very quickly and find a solution for it, because I had been through it all myself. So that part of my life, I think, was of course the most important, because it took me out of my home. But then let us come from that to Edhi Saab, because the book that I wrote after my feudal lord was Edhi Saab's. And I want to tell you about Edhi Saab. It's a very, very vast subject. Abdul Sattar Edhi is not a man you can talk about in a little while. He's not a man you can describe. He's Abdul Sattar Edhi is a Sufi saint, and he's the only practical Sufi saint of the subcontinent. You know, the subcontinent has been Islam spread in the subcontinent because of the Sufis, not because of militancy, not because of war. Edhi Saab was the only practical one of them. He was not in isolation. He was not in prayer mode. He was not giving Islamic sermons. He was practically practicing Islam. And he was practicing it beyond the dogma and the ritual that has confined Islam and all of us with it into thinking that this particular way is the way of Islam. So we must say our five times prayers, and we must, you know, follow Ramadan, and we must, you know, do the sadqa and the khairat. Yeah. And that's Islam. But it's got nothing to do with Islam. Edhi Saab broke every rule of dogma and every ritual and took us to the practicality of being a practicing Muslim. Acha? Acha, theek hai ji, main Urdu mein karti hoon. To sorry, मुझे पहले ही बता देते तो मैं पहले ही उर्दू में करती. नहीं अब मैं confused हो गई हूँ. मैं किस ज़बान में बात करूँ? The way you're comfortable. चलें थोड़ा कुछ और थोड़ा कुछ. तो Edhi Saab की आप अगर उनके मैं आपको कोई experiences बताऊँ तो आपको समझ आएगी कि जब बहुत सारे लोगों ने उनसे कहा था कि उनकी किताब उन्होंने लिखनी है और Edhi Saab ने हमेशा इनकार किया. उनके पास वक्त ही नहीं था अपनी बातें करने का. उनके पास वक्त ही नहीं था बताने का कि किस चीज़ ने उनको मोटिवेट किया, किस चीज़ ने उनको इंस्पायर किया, कहाँ से वो शुरू हुए, क्या वो करना चाहते हैं, सिस्टम उनका क्या है. तो उनके पास ये इतनी लंबी बातें करने का टाइम वैसे ही नहीं होता था. तो जब मैं उनके पास गई, आई वॉज द राइटर ऑफ माई फ्यूडल लॉर्ड, तो
तो पहला डॉगमा तो आप वही उनका हटा देना. माय फ्यूडल लॉर्ड, हमारे मुल्क में, एक मुसलमान मुल्क में, एक मेल डोमिनेटेड मुल्क में, एक बहुत स्कैंडलस किताब थी. ये कोई ऐसी किताब नहीं थी जिस पे लोगों ने वाह वाह किया. इस पे लोगों ने मुझे शन किया. मेरे ख़ानदान ने मुझे 13 साल छोड़ दिया. मेरे वालदेन मुझे नहीं मिले 13 साल, ना मेरे बच्चों को मिले, 5 बच्चे थे मेरे, ना मेरे दाद के मिले, ना मेरे नान के मिले. तो सारी दुनिया से शन हो के, और एक सोसाइटी जिससे मैं आती थी, जहाँ ये बहुत एक अजीबोगरीब चीज़ थी कि एक औरत ने अपनी सारी ज़िंदगी को नशंग तरीके से बयान कर दिया, तो वो ईदी साहब के पास चली गई. तो ईदी साहब ने उस औरत पे हाथ रखा और चादर डाली कि तुम आओ. तो वो एक डॉगमा तो उन्होंने वहीं ख़त्म कर दिया. एक बात तो हमें उन्होंने बता दी कि ये गलती नहीं है सच बोलना, खड़े हो जाना, इंसाफ के लिए खड़े हो जाना, या वो बातें बयान कर देना जो हम लोगों के लिए बहुत बुरी हैं, इसलिए कि हम उनको छुपाना चाहते हैं और हर घर में छुपाने की बातें हैं. उन्होंने मुझे जज नहीं किया इस चीज़ पे, उन्होंने मुझे कबूल किया. तो ईदी साहब और उनका ख़ानदान मेरा मेका बन गए, इसलिए कि मेरा ख़ानदान तो था ही नहीं. तो मैं 3 साल फिर उनके साथ रही. सुराब गोट में रही, खारा दर में रही, उनके साथ ट्रैवल करती रही. उनके साथ डेड बॉडीज़ को मैंने नहलाया, बिल्किस के साथ, छोटे बच्चों के साथ नहलाया. और एक वो वक्त आया जब डेड बॉडीज़ के ऊपर से भी हम छलांगे लगा के जाते थे और मैं नॉर्मल होती थी, लेकिन मैं उस क्लास से आती तो नहीं थी. तो एक और दुनिया में चली गई. ये दुनिया ना फ्यूडलिज्म थी, ये दुनिया ना मेरे वालदेन की दुनिया थी जो एक और तबके के लोग थे, ये गुर्बत की दुनिया थी. और इस गुर्बत की दुनिया में मैंने जो सबसे बड़ी चीज़ पहचानी वो ये थी कि हम समझते हैं कि हम इनसे इम्प्रेस्ड नहीं हैं, ये हमारे काबिल नहीं हैं, ये हमसे कमतर हैं, इनके पास कुछ है नहीं. मैं आपको सच बता दूं कि वो हमसे इम्प्रेस्ड नहीं है. दे आर नॉट इम्प्रेस्ड विद अस, दे आर नॉट इम्प्रेस्ड विद आर सुपरफिशियलिटी, दे आर नॉट इम्प्रेस्ड विद आर ज्यूल्स, दे आर नॉट इम्प्रेस्ड विद आर क्लोथ्स एंड आर कार्स एंड आर होम्स, दे आर नॉट इम्प्रेस्ड. उनके सामने कोई बादशाह भी खड़ा हो जाए तो उनके लिए कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि ये कौन खड़ा हुआ. ये मैंने गलियों में देखा, मैंने दुकानों में देखा, मैंने उस सारे तबके में देखा और मैं हैरान हो गई कि हम इनको समझते क्यों नहीं, हम इनको समझे क्यों नहीं. इनके वैल्यूज़ हमसे बहुत ज़्यादा ऊंचे हैं, हमारे वैल्यूज़ तो ख़त्म ही हो गए, हमारे तो रहे ही नहीं. हमारे वैल्यूज़ हैं क्या? हमें चीज़ें चाहिए, ये हमारा वैल्यू. जितना कुछ हमारे पास ज़्यादा हो वो हमारा वैल्यू है. वहाँ वो वैल्यू नहीं है, वहाँ वो है ज़रूरत का हो. इज अ डिफरेंस बिटवीन नीड एंड वांट. वी वांट,
they need. लेकिन हम उनकी needs भी नहीं पूरी कर सकते. अब हमारा ये इतना फर्क, इस तबके का इतना फर्क, एक और दुनिया और वो एक और दुनिया, तो इसका फासला अगर हम कम नहीं करेंगे तो वो बढ़ रहे हैं, हम कम हो रहे हैं. हम हैं ही कम. हम वैसे भी माइनॉरिटी हैं, वो वैसे भी मेजॉरिटी हैं, लेकिन वो हमें ओवरटेक कर लेंगे. हम रहेंगे नहीं, इसलिए नहीं रहेंगे कि हमारे में ताकत ही नहीं है रहने की. हमारे दिल बर्दा हमारे दिल ही इतने बड़े नहीं हैं कि हम रह सकें. हम कुछ खो दें तो हम नहीं रह सकते. हमारे पास कुछ ना हो, किसी से बेहतर, खूब से खूब तर की तलाश है, तो हम उसी में मर जाते हैं. तो हम तो ताकतवर ही नहीं हैं, वो तो बड़े ताकतवर लोग हैं. तो अब हमारे में वो वक्त आना चाहिए. और ये वक्त इसलिए मैं अब आपको बता रही हूँ कि अब एधी साहब नहीं हैं, जो वो काम कर गए हैं, जो वो हमें सिखा गए हैं, जो वो फिलॉसफी हमें दे गए हैं. एधी साहब सोशल वर्कर नहीं थे, ये मैं आपको बहुत बहुत पुख्तगी से बता रही हूँ कि एधी साहब सोशल वर्कर नहीं थे. एधी फाउंडेशन एक एनजीओ नहीं है. एधी साहब एक सोशल रिफॉर्मिस्ट थे. एधी साहब एक रेवोल्यूशनरी थे. एधी साहब ने जो ज़िंदगी गुजार दी, जो उन्होंने शुरुआत में 18 साल की उम्र में फैसला कर लिया कि मैं तो इस्लाम को जानता नहीं हूँ, आई एम नॉट एन इस्लामिक स्कॉलर एंड आई एम नॉट अ प्रीचर एंड आई कैन नॉट टीच द पीपल इस्लाम, सो हाउ डू आई ब्रिंग देम बैक टू द एसेंस, to the essence of this religion, which is humanitarianism. Har mazhab humanitarian pe based hai, humanitarianism pe based hai. Islam to bahut hi pukhtagi se humanitarianism pe based hai. Huququl ibad ke ilawa to sab kuch uske baad aata hai, huququl ibad ke baad. To huququl ibad hi nahi hai is mazhab mein, तो इस मज़हब को मैं कैसे सिखाऊं? मुझे तो आता नहीं सिखाना. तो उन्होंने फैसला किया 18 साल की उम्र में कि मैं अपनी ज़िंदगी ऐसे जीऊंगा कि जब मैं मर जाऊंगा, लगेगी पूरी ज़िंदगी, ये 2 दिन की बात नहीं, 2 साल की नहीं, 10 साल की नहीं, 50 साल की नहीं, ये पूरी ज़िंदगी की बात है कि मैं जब चला जाऊंगा इस ज़िंदगी से तो मैं तर्जुमा कर जाऊंगा कुरान पाक. माई लाइफ विल बी एन इंटरप्रिटेशन ऑफ द होली कुरान. दैट्स व्हाट ही इज डन. He has interpreted for you a way of life. It took him his lifetime. लेकिन जो आपको वो दे गए हैं उस जिंदगी में जो उन्होंने जी, और वो नहीं कह रहे कि आप जियो ऐसे, वो नहीं कह रहे कि आप 2 जोड़े कपड़े रखो. उनके पास 2 जोड़े कपड़े थे, वो खुद धोते थे, और 2 जोड़े कपड़ों में ज़िंदगी गुजार दी आपकी क्रेडिबिलिटी लेने के लिए कि मुझ पे यकीन करो, मुझे तुमसे कुछ नहीं चाहिए. जब मुझे चाहिए ही कुछ नहीं, जब ना मेरा कोई घर है, ना मेरा कोई जूता है, ना मेरा कोई कपड़ा है,
ना मेरा कोई बैंक अकाउंट है. जब मेरा है ही कुछ नहीं तो आप अगर मुझे पैसा दोगे तो मैं आप ही पे खर्चूंगा. मुझे मेरे लिए तो कोई ज़रूरत है ही नहीं, मेरी तो ख़त्म हो गई ज़रूरत. तो अपनी आप को मिटा के वो जी गए. उन्होंने अपने गमों को भी मिटाया. गम मिटाना बहुत मुश्किल बात है. ईदी साहब ने गम भी कोई दिल पे नहीं लगाया. आपने उनका गम आप थे. उनका गम उनका था ही नहीं. सारे जहां के गम हमारे जिगर में हैं, वो ये करके चले गए. लेकिन अब इसके साथ करना क्या है? बस वो कर गए. ईदी साहब नाउ बिलोंग्स टू ह्यूमैनिटी. पहले तो मैं आपको बता दूं, ही इज नॉट जस्ट अ पाकिस्तानी लाइक नेल्सन मंडेला बिलोंग्स टू ह्यूमैनिटी. अब्राहम लिंकन बिलोंग्स टू ह्यूमैनिटी. मार्टिन लूथर किंग बिलोंग्स टू ह्यूमैनिटी. ये अब दुनिया के लोग हैं. दे बिलोंग टू द होल वर्ल्ड. मदर टेरेसा बिलोंग्स टू ह्यूमैनिटी. गांधी बिलोंग्स टू ह्यूमैनिटी. अब्दुल सत्तार ईदी बिलोंग्स टू ह्यूमैनिटी. आपको दे क्या गए वो? आप वो दे गए आपको अपनी फिलॉसफी. वो दे गए अपना मैसेज. वो दे गए तरीका. वो दे गए रास्ता. वो दे गए सोच. और इसको अपनाना, इसको अपनाना तो मैं समझती हूँ इतना आसान है. इसलिए कि सिर्फ अपने आप को थोड़ा सा तब्दील करना है. एक छोटा सा अपने आप को तब्दील करना है. थोड़ा सा देना सीखना है. सिर्फ लेना नहीं सीखना. हम लेने में बहुत तेज़ हैं, हम देने में बहुत स्लो हैं. आप आज घर जाएं तो कोशिश करें कि जो चीज़ें आपको नहीं ज़रूरत वो दे दें. कुछ निकालें तो सही ज़िंदगी से. ज़िंदगी को कुछ हल्का तो करें. और अगर आपने वो चीज़ें दे दी जो आपको नापसंद हैं, वो तो आप ज़रा आसानी से दे देंगे. लेकिन ये तो ज़रा कोशिश करें कि वो चीज़ दे दें जो आपको बहुत पसंद है. गिव अवे समथिंग यू रियली लव. गिव इट अवे टू समवन एल्स हू नीड्स इट. और फिर अपनी रूह के बारे में सोचें. वो जो आपकी रूह को तस्कीन होगी, वो रूह को जब आपको जो मिलेगा उस देने से, जब आप वो देंगे चीज़ जो आपको बहुत पसंद है, तो आप सोच रहे हैं आप दे रहे हैं, लेकिन आपकी रूह को कुछ मिल जाएगा. वो खुशी मिलेगी जो बढ़ना शुरू कर देगी. इट विल बिगिन टू ग्रो. आपकी रूहें बढ़ना शुरू कर देंगी. उनकी सादगी, उनकी सफाई, उनकी उस रूह की स्पिरिचुअलिटी, उस रूह की असलियत, वो निखरने शुरू हो जाएगी खुद ब खुद. वो आप उसके ग्रोथ का रास्ता खोल देंगे. रास्ता तो खोलें, अभी तो रास्ता बंद है. और ये किताब जो मैंने 3 साल में लिखी ईदी साहब के साथ, और मेरा उनके साथ जो एक्सपीरियंस था, बहुत मुश्किल से
चार बजे सुबह वो उठ जाते थे और काम शुरू कर देते थे, तो चार बजे उन तक पहुंचना पड़ता था और उनसे ये बातें निकालना कि अम्मी ने क्या कहा, तो अब बच्चे थे तो क्या हुआ, तो छोटी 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 वो नुक्ते निकालना जो उनको असर कहीं ना कहीं कर गए होंगे। उनकी और मेरी गुफ्तगू जो 90 आवर्स ऑफ टेप रिकॉर्डिंग्स में है और अब वो ईदी म्यूज़ियम इंशाल्लाह कराची में फैसल ईदी बना रहे हैं तो उसमें सारी कैसेट्स चली गई हैं, लेकिन उनसे वो बातें करना और उनका मुझे वो सारा कुछ बताना, वो एक किताब के लिए नहीं था। He was not interested in his book. ईदी साहब ने कभी जिंदगी में एक रुपया नहीं दिया एडवर्टिजमेंट के लिए, एक रुपया नहीं खर्चा पब्लिसिटी पे। ईदी साहब ने एक फंड रेजिंग नहीं की। मैंने बड़ी दफ़ा उनको कहा, ईदी साहब फंड रेजिंग का ज़माना है, आप ये फैशन बन गया फंड रेजिंग, चले हम फंड रेजिंग करते हैं ईदी फाउंडेशन के लिए। तो उन्होंने मुझसे पूछा तो इसमें क्या करेंगे, मैंने कही थी साहब एक टेबल बिकेगा समझे 5 लाख का, तो उस पर 10 लोग होंगे। तो उन्होंने हिसाब लगाया तो इसका मतलब एक कुर्सी इतने की, मैंने कहा जी, तो उसमें फिर क्या होगा, मैंने कहा फिर खाना देंगे ईदी साहब, क्या होगा खाने में, मैंने कहा ईदी साहब ये खाना होगा। तो हिसाब लगाया कितने का खाना होगा, और क्या होगा, मैंने कहा ईदी साहब फिर कुछ ऑक्शन कर देंगे या कोई, फिर कोई गाने वाले आ जाएंगे, फिर कोई एंटरटेनमेंट होगी और फिर वो जो टेबल्स खरीदेंगे लोग वो फिर सारा पैसा ईदी फाउंडेशन को आएगा। उन्होंने कहा मुझे नहीं चाहिए, ये चोरी का माल। पहले तो उनको बहला भलू के कुर्सियां बेचो, फिर उनको खाना खिलाओ जो है 500 रुपए का और उस पर कीमत लगा दो 5000 रुपए की। तो चोरी तो मैंने यहीं कर, उनको महंगा खाना बेच के फिर मैं उनको एंटरटेन करूं, उनको मैं गाने सुनवाऊं, फिर मैं उनको खुश रखूं सारी शाम, उनके दिल बहलवाऊं और फिर मैं उनको कहूं जेब से निकाल के उस रींगती हुई कौम के लिए, उस लावारिस के लिए कफन का पैसा मुझे दें, मुझे नहीं चाहिए। और मुझे कहा कभी, अब हमने जो फाउंडेशन शुरू की है मैं बताती हूँ उसके बारे में, उन्होंने कहा कभी फंड रेजिंग नहीं करनी सिवाय कि भीख मांग लो, सड़क पे खड़ी हो जाओ भीख मांग लो, अपने गुरूर को तोड़ो, ये ना समझो कि तुम कुछ हो, तो मांग रही हो किसी के लिए। मैं मांगता हूँ, मैं सारी उम्र मांगता रहूँगा, मैं अब्दुल सत्तार ईदी बन के तो कुछ और नहीं बन गया। तो उनकी फिलॉसफी पढ़ेंगे जब आप, तो आप खुद ही तब्दील हो जाएंगे और तब्दीली आपकी इस कौम को सिर्फ नहीं दुनिया को बदलेगी। इसलिए कि ये हमारा तो यही वक्त है, हम तो यहीं अभी ज़िंदा हैं, अगर हम इस कौम के लिए या गुर्बत के लिए या दुनिया के लिए कुछ कर सकते हैं तो हम अभी कर सकते हैं ना, मर के तो नहीं कर सकते। तो कंट्रीब्यूशन का तो टाइम यही है, ये नहीं पता कि हम किस लम्हे चले जाएंगे। तो जब पता ही नहीं और इतना सा हमारे पास वक्त है और वो वक्त हम ज़ाया कर रहे हैं
और उस वक्त में हम नहीं दे रहे कुछ वापस और नहीं सोच रहे और सोच विचार हमारी इतनी कमज़ोर है कि हम सिर्फ अपना सोच रहे हैं, तो फिर तो हमने कुछ नहीं देना ना, फिर तो हमने क्या, बस बात ही करनी है। आज एडी साहब की बात कर रहे हैं, सब चले जाएंगे, फिर हम भूल जाएंगे, कल हम किसी और की बात करेंगे। तो मेरे लिए अब्दुल सितार एडी एक फ़लसफ़ा है, और ये फ़लसफ़ा हमें अल्लाह ताला के करीब ले जाने के लिए है। ये फ़लसफ़ा इस्लाम को ज़िंदा करने के लिए है, उस इस्लाम को जिसको हमने खो दिया, मिलिटेंट इस्लाम में हम खो गए हैं। हमें इस्लाम मिलिटेंट लगता है, इमेज मेकर्स ने इसको मिलिटेंट बना दिया है, दुनिया ने इसको मिलिटेंट बना दिया है, हमने खुद इसको मिलिटेंट बना दिया है। हमारे लिए इस्लाम का मिलिटेंट इस्लाम सोचें तो हमारे सामने एक शक्ल आ जाती है बिन लादेन की, नहीं मिलिटेंट इस्लाम नहीं है, ह्यूमैनिटेरियन जहाद है, और शक्ल ये है। इसको कैसे याद करेंगे, इसको कैसे फैलाएंगे, इसको कैसे उधर लेके जाएंगे जहाँ मिलिटेंट इस्लाम चला गया। इसको ले जाना है काम ये अब हमारा कि वी हैव टू टेक दिस टू वेयर इस्लाम हैज नाउ गॉन इन अ डिस्टोर्टेड मैनर। दैट्स वेयर वी गॉट टू टेक अब्दुल सितार एडी'स लाइफ एंड मैसेज एंड वर्क। इनकी एडी साहब की किताब इज पब्लिश्ड बाय द एडी फाउंडेशन, उन्होंने पब्लिशिंग हाउस भी खोल लिया कि पैसे ना ज़ाया हों, कि मैं खुद ही खोल के पब्लिश कर लेता हूँ किताब। प्लीज डू टेल अस अबाउट द लॉन्च ऑफ द बुक एज वेल। द बुक वॉज लॉन्च्ड वेल ओनली एज एडी साहब कुड डू ऑन द रोड साइड। तो इस्लामाबाद में इसको हमने लॉन्च किया था, सारे एम्बेसडर्स उधर थे फ्राइडे मार्केट में, एंड एडी साहब को किताब बहुत प्यारी थी, यू नो ही कुडंट रीड, चार जमातें पास थे गुजराती में। तो जब मैं उनके पास मैन्यूस्क्रिप्ट लेके गई, मैं आपको कह रही हूँ कि आहिस्ता आहिस्ता समझ आएगी कि एडी साहब वॉज अ सूफी सेंट, एडी साहब वॉज नॉट जस्ट, कोई इस तरह नहीं रह सकता, कोई इस तरह नहीं जी सकता जिस तरह वो जी गए। तो जब मैन्यूस्क्रिप्ट मैंने रखी, तब तो 600 सफ़ों की मैन्यूस्क्रिप्ट थी, तो मैंने कही एडी साहब, मैं कहती रहती थी उनको कि एडी साहब मेरी अहलियत से बहुत ज़्यादा है, मैं नहीं कर सकती, मैं आपको तबाह कर दूँगी, आपका सारा काम तबाह हो जाएगा, इसलिए आपका सिस्टम, आपका जो तरीका, मैंने कुछ नहीं पहुंचना वहाँ उस जड़ तक। वो कहते थे अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा, तुम लिखो। तो जब मैं आखिरी इवेंचुअली फाइनल मैन्यूस्क्रिप्ट गई, तो उन्होंने हाथ रखा किताब पे और आंखें बंद की और कहा बिल्कुल मेरी मर्ज़ी के मुताबिक किताब लिखी। मैंने कहा लेकिन आपने तो पढ़ी भी नहीं दी साहब, आप कैसे कह सकते हैं। कहते हैं मैंने पढ़ ली, बस ये तुमने लिख दी है। और यहाँ एडी फाउंडेशन के लोग भी हमारे होंगे बहुत, हमारे साथ ही हैं, और उनको मालूम है कि हमेशा मुझे कहते थे ये तुम्हारा सदका जारी है, और हमेशा कहते थे कि जो काम तुमने कर दिए एडी फाउंडेशन के लिए, वो मेरे बड़े पुराने लंबे साथी 50-50 साल मेरे साथ काम किया हुआ, जिन्होंने वो नहीं कर सके जो तुम, मेरा फ़लसफ़ा और मेरी मैसेज तुम आगे देने के लिए छोड़ दिए।
तो उनको ये किताब बहुत प्यारी थी सारा वक्त अपने साथ ऐसे रखते थे I know that. There's one thing about Edhi Saab and his philosophy. अब उर्दू में बात करो फिर. Oh, you are doing. You are too good with that. Changing, you know, your yeah. script, but I am with Achha. My limitations. So please Achha. Allow me. So there is a question which generally comes to mind, and more, lots of time people talk about it. That since the level of acceptance that Edhi Saab had for people, and there was a segment of children who were classified as sometimes unwanted, though I don't want to say it, but that's how it's classified. And Edhi Saab would accept them, and he would obviously take care of them as a father. And you've, you know, lived through that. So tell us about that. That you know, people keep saying that Edhi Saab to illegitimate bachon ke saath bhi pyar kar lete. Now, what's that concept? जैसे मैंने पहले कहा कि Edhi Saab dogma और ritual में यकीन ही नहीं रखते थे. अल्लाह ताला बहुत वसी है. यकीन. इस्लाम बहुत बड़ा मज़हब है ये छोटी छोटी बातों में उसको कूजे में बंद करके रख देना वो Edhi Saab का तरीक नहीं था वो तोड़ रहे थे उसको वो हर रिचुअल को तोड़ रहे थे हर नॉर्म को तोड़ रहे थे सारे मुल्ला उनके खिलाफ थे लाइफ थ्रेट्स उनके ऊपर थी एक इनमें से ये था जो अभी जी आपने कहा कि बच्चे वो हमेशा जब ये क्रेडल स्कीम शुरू की बिल्किस ने शुरू की कि आप अपने बच्चों को मारें ना उनको फेंक ना दें कूड़े करकट में ख्वाब वो जैसे भी पैदा हुआ जिस घराने में भी हुआ जिन हालात में हुआ आप उस बच्चे को तो ज़िंदा छोड़ दें और हम उसको संभाल लेंगे हज़ारों बच्चे उन तक पहुँचे मे बी ओवर 90,000 1 lakh मे बी विच हु हैव ऑल गॉन फॉर अडॉप्शन तो एक जर्मन जर्नलिस्ट ने उनसे पूछा यही बात कि आपके मज़हब में तो ये हराम है ये बच्चा ही हराम है तो ये आप हराम काम कैसे कर रहे हैं और आप तो हैं ही मौलाना अब्दुल सतार Edhi तो पहले तो वो हमेशा कहते थे कि मेरी दाढ़ी मौलवी की स्पिरिट में नहीं है माय बियर्ड इज़ इन द स्पिरिट ऑफ द रेवोल्यूशनरीज तो वो मौलाना नहीं थे उनको गुस्सा चढ़ता था कोई उनको मौलाना कभी कहे तो उन्होंने एक एग्जांपल उन्होंने कहा देयर इज नो सच थिंग एज एन इलेजिटिमेट ह्यूमन बीइंग हाउ कैन अ ह्यूमन बीइंग बी इलेजिटिमेट रूह अल्लाह ने फूंकी किसी मशीन से तो नहीं फूंकती ना रूह अल्लाह ने फूंकी एक इंसान बन गया एक मिट्टी का पुतला इंसान बन गया और उसमें सांस आ गया और वो आपकी शाहराग के करीब है तो आप कह रहे हो ये लेजिटिमिटी नहीं तो पॉसिबिलिटी नहीं है देयर इज नो सच थिंग एज एन इलेजिटिमेट ह्यूमन बीइंग तो ये तो सिविलाइज्ड सोसाइटीज आपकी वेस्टर्न सोसाइटीज वो भी ये बात नहीं समझ सकी अभी तक जो Edhi Saab चार जमात गुजराती समझ गए एक और रिचुअल उन्होंने तोड़ दिया एक और डॉगमा उन्होंने तोड़ दिया आप देखें कि उनका दफन कैसे हुआ सुभान अल्लाह एक तो हमें वो ये दिखा गए कि हमें ये तो समझ अभी तक आ जानी चाहिए कि जिस इंसान को स्टेट फ्यूनरल मिले और वो किसी पोजीशन में ना हो और वो एक गरीब खाने में 10 by 10 फुट के
दफ्तर में वहीं सोता और वहीं उठता और एक चप्पल हो उसके और दो जोड़े हों और उनके लिए हाजिर खड़े हों आपकी सारी हुकूमत और आपके चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और सलूट कर रहे हैं उस आदमी को। तो वो तो कोई पोजीशन में नहीं थे, तो ये क्या पोजीशन थी? उनकी पोजीशन को तो समझने की कोशिश करें कि हुकूमत को समझना पड़ा, पावर को समझना पड़ा कि दिस मैन इज मोर पावरफुल देन वी आर। तो उनका क्या पावर था? उनका पावर क्या था? ही वॉज अ लीडर ऑफ मैन, ही वॉज अ मैन हु लेड, ही शोड अ न्यू पाथ, अ न्यू डायरेक्शन, अ न्यू फ्यूचर टू द होल वर्ल्ड। उनकी खिदमात में एक रत्ती भर की कमी नहीं थी। इस मुल्क से उसको सब कुछ दे गए, वो तो कफन भी नहीं लेके गए, वो भी तोड़ दिया रिचुअल। हमारा जनाजा हो और मैं कहूँ कि मुझे आप मेरे इन सफ़ेद कपड़ों में दफनाएं, तो कोई नमाज पढ़ने नहीं शायद आएगा कि इनको तो पहले कपड़ा होना चाहिए अनसिला, फिर बेहतर के अगर वो जमजम में धुलाओ तो फिर ये पाक नेक साफ अल्लाह ताला इनको बख्शी देंगे जमजम की वजह से, इनकी वजह से नहीं जमजम की वजह से बख्श देंगे। तो ईदी साहब ने तो कहा मुझे वो एक जोड़ा पहना हुआ था बीमार और एक धुलवा के लटका दिया था कि जब मैं चला जाऊं तो मुझे मेरे इन्हीं कपड़ों में दफना देना, और जो मेरा कफन है वो अनसिला कपड़ा वो उसको दे देना जिसके पास कोई कपड़ा ना हो। तो वो एक और डॉगमा तोड़ गए, एक और रिचुअल तोड़ गए, एक और बात आपको समझा गए कि आपको किसी कफन दफन जमजम में धुले सफाई से नहीं आपको कुछ मिलना आखरत में। और कोई बात नहीं अगर आपका कपड़ा सिला हुआ है, अल्लाह ताला ने ये नहीं चेकिंग करनी कि टांका तो नहीं लगा हुआ था आपके कपड़े पे, उसने कुछ और देखना है आप में, कुछ और ढूंढना है। तो ईदी साहब तो कुछ नहीं लेके गए, दे गए। तो जो बंदा इतना कुछ दे जाए तो उसको आप पढ़ तो लें, उसको समझ तो लें कि कौन बंदा था जो हमारे में आया, हमारे साथ रहा और चला गया, सारों से सलूट मरवा के और चला गया। तो क्या दे गया? कुछ दे गया आपको? ईदी फाउंडेशन 6 साल से फैसल ईदी चला रहे हैं और फैसल की ट्रेनिंग मैंने खुद देखी है, उसको देखा है मैंने जब वो बच्चा था, उसको देखा है, उसकी ग्रोथ देखी है। 6 साल से उसने टेक ओवर की हुई है। इसको आप बहुत गौर से देखना, ये इस मुल्क को सोशल वेलफेयर स्टेट बना जाएगा, इस पे गौर करना। ये ईदी साहब ऐसे ही नहीं काम करके चले गए, उनको कोई शौक नहीं था,
Faisal Edhi convert kar dega is mulk ko into a social welfare state. Edhi saab bicha gaye jaal. Aur wo jaal, it's a skeleton, it's a model for all third world countries to adopt. Every 25 kilometers from Siachen to the other end of Pakistan, you will find Edhi Center. Aur jo system wo bana gaye, उस सिस्टम को अगर अब रिवील होगा वो तो बना रहे थे ना वो तो तैयार कर रहे थे अब उसका निकलने का वक्त है फील्ड में तो फैसल हैं फैसल ने करना है उसको आगे बढ़ाना है फिर मैंने उठा लिया है नाउ यू कैन आस्क मी अबाउट दैट डेफिनेटली यस And plus, not only that, what thought was coming to my mind is your approach towards taking, as you define, Edhiism forward. And I also want to take the opportunity of talking to you about your book, Happy Things in Sorrow Times, which you've done for the children of war. Because somehow I have started feeling, after reading the book again, that these two books, A Mirror to the Blind and Happy Things in Sorrow Times, seem to be, you know, related in a sequel, one to the other, because now you're talking about humanitarianism. You're talking about global... And blasphemy. Oh, and blasphemy. The distortion of Islam. Gee, I was not going to touch on to that, but I knew that you'll talk about it. I was just getting thoughts flowing to you. So please, T, if you just share that, Happy Things in Sorrow Times. I can't jump to Happy Things in Sorrow Times because I'm involved in such an intense subject, which is Edhi Saab. Okay. That, you know, Edhi Saab se hat ke kahin aur chale jana, mere liye kuch mushkil hi hai. Theek hai. Lekin is tarah main cover kar dungi, ke mera sara kaam, My feudal lord ho, ya Edhi Saab ki life or message ho, ya blasphemy ho, ya happy things in sorrow times ho, ya koi aur kaam maine zindagi mein kiya ho. To my entire body of work is related to the same thing. Wo, uska safar wohi hai, raasta wohi hai. उसकी मंजिल वही है राधा मंजिल उसकी वही है कि अब Edhi साहब की वफात से एक साल पहले हमने Tehmina Durrani फाउंडेशन को लॉन्च किया विच इज TDF और उस वक्त मुझे इतनी समझ नहीं थी कि मैंने इसको क्या करना है और इसमें मैंने कैसे कैसे क्या क्या काम करना है कि ये आगे बढ़े तो Edhi साहब के पास मैं लेके गई तो बिल्कीस फैसल Edhi साहब और मैं हम बैठे हुए थे तो मैंने उनको कागजात दिए और मैंने कहा Edhi साहब मैंने TDF बना लिया आप रजिस्टर भी करा लिए हुकूमत की मदद के बगैर कराई है और ख़ुद सारा कुछ हमने किया है तो अब आप दुआ दें तो फिर इसकी शुरुआत होगी और आप बताएंगे मुझे कि मैंने क्या करना तो फैसल ने कहा कि मदर एंड चाइल्ड के लिए ज़्यादा काम करें बिल्कीस ने कहा और बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा काम करें Edhi साहब ने कहा नो होल सेल काम करना है हर काम करना है हर किसी का काम करना है और हर काम करना है और होल सेल करना है
और फिर जिस तरह उन्होंने जब मैन्यूस्क्रिप्ट पे हाथ रखा था, उन्होंने इन कागजात पे हाथ रखा और आंखें बंद की और मुझे कहा, हमें कहा कि माय मिशन हैज नाउ बिगन, कि अब मेरी मिशन शुरू हुई है। मैंने कहा एधी साहब, सारी जिंदगी के बाद अब शुरू हुई है, ये तो मैंने किया शुरू, ये तो मेरी शुरुआत है। कहते हैं अब शुरू हुई। तो एधी साहब की मिशन यकीनन अब मुझे समझ, जैसे वक्त गुजरा है, आई है कि उनकी मिशन अब शुरू हुई है। ये फिलॉसफी फैलानी है। TDF एक टीचिंग इंस्टीट्यूट बन गया, अ ग्लोबल टीचिंग इंस्टीट्यूट। वी आर गोइंग टू टीच ईदीज़म, वी आर गोइंग टू टीच ह्यूमैनिटेरियन इस्लाम, वी आर गोइंग टू टीच ह्यूमैनिटेरियन जिहाद, वी आर गोइंग टू चेंज द माइंड सेट ऑफ द मुस्लिम पीपल अक्रॉस द ग्लोब, वी आर गोइंग टू यूनाइट द फोर्स ऑफ मुस्लिम वुमेन, विच इज 53% ऑफ द मुस्लिम वर्ल्ड, अनयूज्ड, अनयूज्ड, रेजिलियंट, रेडी, प्रिपेयर्ड जेनेटिकली, बाय जेनेटिक मेमोरी हम रेजिलियंट हैं टू बिकम डिसीजन मेकर्स, to become part of the decision making of the Muslim world. Aurat ki to zuban hi nahi hai Muslim world mein. Ye decisions jo aap dekh rahe hain, ye to sab aadmiyon ne hi kiye hain, sorry to say. Humne to nahi kiye. The empowered Muslim woman. So we are going to reunite her and make that force of Muslim woman across the globe, jiska हमने एक एसेंस निकाला है, जो ठीक एक और लंबी बात है, लेकिन उसके ऊपर, उस सिंबल पे, उस सिंबल के ऊपर रख के हम इस यूनिटी को शुरू करेंगे। और देन द चिल्ड्रन ऑफ वॉर, ऑल वॉर्स, पॉवर्टी भी वॉर है, राइट, the children of poverty, they are in the same war as जो बच्चे आपके actual war में होते हैं, जिनके पास खाने को कुछ नहीं है, जिनके पास इलाज के लिए कुछ नहीं है, वो भी जंग में ही रह रहे हैं, कोई फर्क नहीं है उनकी जंग। So to rehabilitate the children of this world, मैं पाकिस्तान की अब बात नहीं कर रही, मैं दुनिया की बात कर रही, टू रिहेबिलिटेट them, कि वो वापस मेन स्ट्रीम में आए as fulfilled, accomplished and content human beings. नहीं तो इस प्लानट का फ्यूचर कोई नहीं है। आप पास्ट हैं, मैं भी पास्ट हूँ, हम अभी यह लम्हा भर लम्हा पास्ट होते जा रहे हैं। बेशक अभी मैं इधर प्रेजेंट हूँ और आपसे बात कर रही हूँ, लेकिन हम अभी ये लम्हा गुजर गया तो ये पास्ट बनते जा रहे हैं। हम जो बच्चे हैं, जो अभी हमें फ्यूचर लग रहे हैं, वो प्रेजेंट आते जा रहे हैं। तो ये प्रेजेंट क्या होगा, किसी काबिल होगा? ये क्या प्रेजेंट छोड़ के जा रहे हैं, ये दुनिया को क्या दे के जा रहे हैं? हमने, हम जवाब दें हैं इसके लिए, हम रब्बुल आलमीन को जवाब दें हैं कि हमने किया क्या इधर। तो जो TDF है, तेमीना दुरानी फाउंडेशन, उसने तीन चीज़ें चुनी हैं। एक इज एधी साहब, विच इज एधीइज़्म, टू स्प्रेड इट अक्रॉस द ग्लोब, कि ट्रेजेक्ट्री बदले लोगों की। एक इज मुस्लिम वुमेन, आपको पता है कि एधी साहब कहते थे कि 99% ऑफ द सक्सेस ऑफ एधी फाउंडेशन इज बिल्किस, 99%।
मुझे कोई बता दे ऐसा सिक्योर आदमी कोई जो कह सके कि मेरी बीवी 99% मेरी सक्सेस है. कोई नहीं कहेगा, नहीं कहेंगे ना, नहीं कहेंगे, कोई नहीं कहेगा मैन आई इनसिक्योर. हियर वॉज अ सिक्योर मैन हु सेड 99 इज बिल्किस, आई एम 1%. What happened to our men? Where did they go? Why are they so insecure? So we have to lift that woman back to her status and her rank. That's her rank, Bilkis, 99%. That's her rank. And the children of the world and rehabilitation. Abhi maine ek kitab निकाली है जो मेरे मेमोर्स हैं. माय वे, डू वी हैव इट? वी कैन शो इट एट लीस्ट. या वी हैव इट, वी कैन एट लीस्ट शो इट. कैन आई हैव माय वे प्लीज? अभी मैंने निकाली, 7 साल लगे हमें इसको पब्लिश करने में. ये तक बेसिकली अखबारी खबरें हैं सारी. थैंक यू. जो अखबारात में निकलती रही. यू कैन शो इट. ओ या, हियर इट इज, माय वे. एंड देन वी हैव इट अवेलेबल. द बैक इज 2 पीस. Yep, it says my way to peace and my way back the car. This is a journey that you have taken. It's my journey, and it's about all my writing and all my work, and it's about everything I've done and the letters that I've written and the articles that I've written and the beliefs that I have and what I want to do, and TDF, of course, launching of TDF, jo abhi hum karenge. Lekin maine likhi isliye कि मुझे बातें ना इसकी करनी पड़े. आई डोंट वॉन्ट टू बी टॉकिंग अबाउट दैट. लाइक आई डिडंट वॉन्ट टू बी टेलिंग द स्टोरी ऑफ माई फ्यूडल लॉर्ड. सारी उम्र मैं कहानियाँ सुनाती रहती, मेरे पास नहीं है वक्त. तो ये मैंने क्या किया, जो मैंने किया ये पढ़ लें. मैं कहानियाँ नहीं सुना सकती. अब मैंने करना है. करने के लिए वक्त बहुत कम है. पीपल हु डिसाइड टू डू थिंग्स बिगर देन देमसेल्व्स, और जो मैंने कंधे पे उठा लिया है वो मुझसे इतना ज़्यादा बड़ा है कि मेरे पास वक्त नहीं है. और जो लोग ऐसी चीज़ें सोचते हैं वो बहुत इम्पेशेंट लोग होते हैं. वो फौरन निकल पड़ते हैं उस रास्ते पे, चाहे आपको समुंदर स्विम करना पड़े, चाहे आपको पहाड़ चढ़ने पड़े, चाहे आपको जंगलात से गुजरना पड़े, चाहे रास्ते में आपको खा जाए कोई, आप रुक नहीं सकते. दैट्स अ ड्रीम. जब डॉक्टर किंग ने कहा था ना, आई हैड अ ड्रीम, दैट्स अ ड्रीम. Edhi Saab had a dream to spread his philosophy. I'm carrying that dream. I have to realize his dream for him. So abhi main akeli hu. Abhi to humne launch bhi nahi kiya. Saal se hum kaam kar rahe hain, humne launch nahi kiya abhi. हफ्ते तक अब कर देंगे TDF को लॉन्च. लेकिन मैं आपको ज़रूर कहूँगी कि आप जैसे फैसल ईदी पे नज़र रखें बहुत गहरी, और उसके बाजू बने. ईदी फाउंडेशन को गिरने ना दें, उनके दुश्मनों को जीतने ना दें, उनके डिट्रैक्टर्स को खुशियाँ ना दें. आप उनको मजबूती दें, अपनी फाउंडेशन समझ के अपनी डोनेशंस बढ़ाएं, डोनेट करें, काम करें, चाहे 5 रुपए दें, लेकिन बढ़ाएं. जब से ईदी साहब की वफ़ात हुई है, 32% ऑफ ईदी फाउंडेशंस डोनेशंस हैव फॉलन. कोई बात नहीं,
कोई घबराने की बात नहीं, ये होता है, लोग बदल जाते हैं, लोग और क्रेडिबिलिटी ढूंढ रहे होते हैं, फैसल में आप ढूंढ रहे हैं या सोच रहे हैं कि आप क्या करना, चलेगा नहीं चलेगा, स्केप्टिसिज्म बहुत है इस मुल्क में, लेकिन उठेगा, इसलिए सच है, सच ने तो उठना ही है ना, सच को तो नहीं आप मार सकते ना, हाँ, तो वो मदद आपने करनी है। और मेरी दरख्वास्त है कि आप सब TDF ज्वाइन कर जाओ और सारे मेरी मूवमेंट में शामिल हो जाओ और सारे मेरे साथ इस सफ़र पे जहाँ हमने सिखाना है कुछ, मैंने पहले सिखाना है फिर आगे आपने सिखाना है, तो इस बात को मरने ना दें, ख़त्म ना होने दें। ये तो छोटी सी चीज़ मांग रहे हैं आपसे, और उस बंदे के लिए जो सब कुछ दे के चला गया, ये तो छोटी सी चीज, इतना भी देना मुश्किल है, इतना तो मुश्किल नहीं हो सकता, ये तो बहुत छोटा है। The event and the platform where we're sitting and talking is being managed by a group of dynamic females. Yes, there is a support from, you know, all the males, but they have taken up the meter. We want 99%. I think this is about 99% here already. And I'm sure these girls here will 99% acknowledgement. Oh, well, that way I can take here and make the claim that it's 100%. That we have achieved here through the, you know, these dynamic girls. Now, obviously, I would want to keep talking to you. You know, I have always questions. Yeah. But we'll open the floor for a short Q&A, okay, looking at the time and the cues that I'm getting. So, any questions from you? Sure, Noor. What is the logic and what is behind? We're just getting you a mic. We're just getting you a mic. Madam, first of all, what is the motive and logic behind this? You choose the personality of the Edhi, a mirror to the behind. My second question is... Yeah, what was the question? Do you think that now Edhi philosophy is the need of the time in front of militant Islam? Okay, the question he's asked is that what is the philosophy behind naming the book A Mirror to the Blind? And then, is it the time to launch the philosophy Edhi in comparison to the militant Islam as we classify it? Well, firstly, to a mirror to the blind, I think, speaks for itself. Aap andhon ko shisha dikha rahe ho, to unko kya nazar aana hai us shisha mein? Abhi tak to yehi hua hai na? Yehi nahi hai? यही नहीं है? कुरान मजीद, कुरान शरीफ से बड़ा शीशा है कोई? हम तो वो भी पढ़ के अंधे हैं। एक और मैं इसमें छोटी सी आपको ईदी साहब की बात बता दूं कि ईदी साहब हज पे सिर्फ एक बार गए और बहुत खफा होते थे अगर बार बार कोई हज पे जा रहा है और उमरा पे जा रहा है और आ रहे हैं और जा रहे हैं और आ रहे हैं और जा रहे हैं, और वो कहते हैं जिसको एक दफ़ा में समझ ही नहीं आई और एक दफ़ा में असर ही नहीं हुआ और इतनी बड़ी जगह से वो क्या आ गए, वो बार बार क्या लेने जा रहे हैं? तो अंधे ही थे ना। तो अ मिरर टू द ब्लाइंड वही कॉन्सेप्ट है कि आप पढ़ेंगे तो सही, लेकिन अगर आप अपनी रूह को खो रूह से पढ़ेंगे तो आपको नज़र आ जाएगा रूह की आँख से, और अगर आप ऐसे इंटेलेक्चुअली पढ़ लेंगे तो फिर उसकी इंग्लिश ही समझ आएगी आपको। अस्सलाम वालेकुम मैम। दूसरा सवाल था जी, नूर हेयर।
writer. Assalamu alaikum. Acha, sorry. The continuity of the question was that do you think it's imperative to launch philosophy of ED? Yes. I think we are already late. हमें ये बहुत पहले से करना चाहिए था लेकिन चले हमें एक वक्त से गुजरना था मिलिटेंट इस्लाम का इस तरह फैलना था उभरना था डिस्कशन में आना था डिबेट में आना था तो ये वक्त भी आया हम पे क्रिश्चियनिटी में भी आया जब सारा कुछ डिस्कोर्स में आ गया तो अब सेटल कुछ हुआ है कुछ समझ आ रही है लोगों को भी आ रही है कि ये रास्ता नहीं है मिलिटेंट इस्लाम इस्लाम नहीं है वो किस वजह से आप मार रहे हो देखें आप यहाँ गाजी होते हो या आप कातिल होते हो मारा तो दोनों ने होता है ना लेकिन ये गाजी है ये मिलिटेंट इस्लाम और ये सुसाइड बॉम्बिंग और ये टेररिज्म इनोसेंट लोगों की इस तरह इस्लाम फैल रहा है कि ख़त्म हो रहा है तो जो ईदी साहब की फिलॉसफी है मैं समझती हूँ हर माँ चाहेगी कि उसके बच्चे मिलिटेंसी की तरफ ना जाएं उसके बच्चे ह्यूमैनिटेरियन की तरफ जाएं जहाँ वो सेफ हों कोई माँ नहीं चाहेगी कि वो ऐसे अनसेफ माहौल में चले जाएं या लोग उनके बारे में समझें कि ये कोई जहालिया के ज़माने के लोग हैं या इतने ख़तरनाक लोग हैं ये बड़े सिविलाइज्ड लोग हैं तो हम ह्यूमैनिटेरियन इस्लाम की तरफ आएंगे तो तभी समझे जाएंगे ना कि हम में एम्पथी है हमारी एम्पथी ख़त्म हो गई है हमारे दिल बहुत तंग हो गए हैं और लोगों के लिए आप ख़ुद देखें कि हम गरीब के साथ क्या बर्ताव करते हैं आप देखें हम अपने मुलाजमीन के साथ कैसे बोलते हैं आप हमारा तरीका देखें कि हमें देर इज़ नो डिग्निटी फॉर द पुअर वी हैव टेकन अवे दैट डिग्निटी वी ट्रीट देम लाइक some inferior species, not even human. तो ईदी साहब की philosophy इस वक्त फैलानी imperative हो गई है और imminent हो गई है और होगी और फैलेगी ये फैलेगी और मैं रुकूंगी नहीं That's great. जी. अस्सलाम वालेकुम मैम बहुत शुक्रिया आप आई फेस्टिवल में आप दिल से बात करती हैं लग रहे हम सब अपने दिल की बात किया करें मैंने सिर्फ पूछना ये था कि जो फ़कीरी का रास्ता जैसे आपने ईदी साहब का जिक्र किया क्या इसके रास्ते में हकूमती ओहदे भी आते हैं या वज़ीर आज़म या वज़ीर आला भी फ़कीर हो सकते हैं कहीं से तो कोई तीर आना था है ना फूल था नहीं लगा नहीं तीर नहीं लगा आना चाहिए आप हमारे खिलाफत को देखें आप हजरत उमर को देखें फकीरी और हुक्मरानी हुक्मरानी किसी को मिल जाए और फकीरी ना उसके साथ मिले तो क्या फ़ायदा उस हुक्मरानी का बेफायदा प्राइम मिनिस्टर्स तो करोड़ आके चले जाते हैं वजीर आला भी आके चले जाते हैं बादशाह आके चले जाते हैं लेकिन सुभान अल्लाह के अल्लाह का कोई काम कर जाए उस अथॉरिटी में और उस ओहदे में तो मेरी तो हमेशा यही कोशिश है और आप देख रहे हैं अस्सलाम वालेकुम मैम सिर्फ मुझे सुन के कि एक अगर कुछ इन्फ्लुएंस है तो यही इसी किस्म का इन्फ्लुएंस होगा अस्सलाम वालेकुम जी
मैम, मैं एक स्टूडेंट हूँ और मैं फाउंडेशन में हिस्सा लेना चाहता हूँ, पार्टिसिपेट करना है, तो क्या करना होगा मुझे? क्या कह रहे हैं? सॉरी, आपका सवाल समझ नहीं आया मैम। फाउंडेशन को के लिए मैं ना अपना हिस्सा अदा करना चाहता हूँ, उसमें हिस्सा लेना चाहता हूँ, लोगों के लिए कुछ करना चाहता हूँ, तो मुझे क्या करना होगा इसके लिए? He wants to join TDF. TDF. आप TDF को join करना तो इतना आसान है कि जैसे आप ईदी साहब के दफ्तर में आ गए। TDF की हेल्पलाइन है 1767। ईदी साहब, ईदी फाउंडेशन के साथ ही सेटअप किया है इसको। ईदी फाउंडेशन नहीं बल्कि हमें सेटअप करके सारा इसका दिया है। सिलसिला हमारा वही है, लो कॉस्ट। ना हमारे कोई एसी हैं, ना हमारे कोई कोई उस लेवल की चीज़ें हैं। हम बिल्कुल ईदी फाउंडेशन की लेवल पे काम कर रहे हैं। और वॉलंटियर्स अगर हम आप इकट्ठे करने लगे हैं, वॉलंटियर्स अगर वॉलंटियर्स वॉलंटरी काम करना है, उसकी अलग फोर्स है। टीचर्स, हमारा मेथड ऑफ टीचिंग मैं आपको बताऊं, काफ़ी इंटरेस्टिंग है और इनोवेटिव है। इसलिए हम ने फैसला किया कि वी विल गो बैक टू द टाइम ऑफ द प्रॉफिट, एंड हम स्टूडेंट्स को अपने अपने इलाकों में ट्रेन करेंगे ईदी इज़म पे, ईदी फिलॉसफी को सिखाने में, उसकी बात करने में, और औरतों के लिए जो हमने चुना है सिंबल बीबी हाजरा का, वो फिलॉसफी हम सिखाएंगे स्टूडेंट्स को। और फिर हमारे होंगे एम्बेसडर्स जो वर्ल्ड फोरम्स पे बात करेंगे। मैं तो फाउंडर हूँ तो मैं तो इसके साथ डील करूँगी, लेकिन हम नई लीडरशिप चाहते हैं कि एक नई लीडरशिप उभरे, और वो नीचे से उभरे नई लीडरशिप। और वो लीडरशिप आप मैसेजेस फैलाएंगे, चाहे आप 15 लोगों में बात कर रहे हों, 10 लोगों में बात कर रहे हों, यूनिवर्सिटी में अपनी फैला रहे हों, कहानियाँ सुना रहे हों, आपके पास ऐसे ऐसी बातें होंगी, और हम लिटरेचर भी छपवाएंगे बच्चों के लिए अलग और लोगों के लिए अलग, कि वो मैसेज फैलाएं रूरल एरियाज़ में, इंटीरियर में, जहाँ तक लोग नहीं पहुँच सकते वहाँ पर। हम स्कूलों के ज़रिए नहीं सिखा रहे, हम मैसेंजर्स के ज़रिए सिखा रहे हैं, और फिर हम एम्बेसडर्स के ज़रिए वर्ल्ड फोरम्स पे इस मैसेज को फैला रहे हैं। तो आप जो भी करना चाहेंगे TDF में, आपको कोई ना कोई काम तो ज़रूर मिलेगा, इसलिए काम ही इतना ज़्यादा है। Owing to the time and looking at the schedules, I would request you that all your questions that you have could be addressed and sent through the TDF Facebook page, or you know, the Edhi Foundation Center nearest to you. It reaches us, it reaches her, she will answer them. Actions are taken, she's very prompt. And thanking you for today's session, for taking out time for us, for driving down here. Chota sa question, please. Achha ji, we're taking this last question. Last question hai. Mera question sirf ye hai ki Edhi sahab ki ideology wo hamari state kyun nahi adopt kar sakti? Isme kya rukawat hai jabki state ke paas man power bhi hai, organization bhi hai, finance bhi hai? That I understood, but what was the second part of the question? He's saying probably they have all the infrastructure and resources to adopt it. Why aren't they doing it? आपका सवाल यही है। रुकावट तो बहुत बड़ी रुकावट है, वो खुद ही स्टेट रुकावट है। क्यों कोई चाहेगा? मदर,
लेकिन अभी तक तो ऐसे नहीं हुआ ना, अभी तक ऐसे नहीं हुआ और बहुत कम आप देखते हैं कि हुकूमतें अपने में लग जाती हैं, वो अपने आप को बनाने में, प्रिजर्व करने में, एक फायर फाइट उनके लिए होती है कि हम हुकूमत में रहें, उनकी इलेक्ट्रल पावर की ज़रूरत होती है, वो और चीज़ों में चले जाते हैं। उनको इस चीज़, इस रास्ते, ये रास्ता और है, ये रास्ता बनाना पड़ेगा। और अगर हम एक्सपेक्ट करें कि ये स्टेट सडनली टर्न कर जाए और कह वी हैव बिकम अ सोशल वेलफेयर स्टेट, तो वो ये तो नहीं बन सकता ना, वो कोई और है, इट्स अ प्रोसेस, वो प्रोसेस है। We can have this discussion. This is turning into a discussion more than a Q&A. So I'm just going to go to you, sir, the last question, and it would be the last question. And yeah. It's not a question. This will be the it's a compliment only. Okay. I know you from the times of my feudal lord. You broke a table, but I wonder how many girls really took it. I showed the book. I gifted the book to my daughter, who is now 52, but then she was young. Virtually, she threw it back on my face after 2 weeks. It's real hard to break the taboos. But good, we meet the same sensitive Tehmina Durrani here today as we met in your book 30 years Thank ago. Thank you. Thank you very much. Thank you very much, everybody. Thank you very much, madam. Thank you very much. I'll request you for a selfie since I'm ready for it. I would not want to miss the moment.